तो ये जो डब्ल्यूसी के पीछे फ्लैश पैड हम अक्सरियत में यूज़ करते हैं, वो दीवार में अंडरग्राउंड ही यूज़ करते हैं, ओपन बहुत ज़्यादा कम लगाते हैं। उसकी बड़ी वजह जो ये होती है, एक तो वो ओपन पाइप जो है ना वो डब्ल्यूसी के पीछे नज़र आता है, और वो थोड़ा सा ना देखने में अच्छा नहीं लगता। तो नॉर्मली जो होता है वो ज़्यादातर अक्सरियत में लोग उसको ओपन यूज़ कर लेते हैं। हम ज़्यादातर अक्सरियत में इसको अंडरग्राउंड ही यूज़ करते हैं, ताकि इसमें खूबसूरती के लिहाज से और सफाई के लिहाज से भी जो है ना वो बेहतर रहे। और दूसरा इसके साथ जो होता है इसका टीका का कनेक्शन, जिसमें इसका टैंकी का कनेक्शन होना होता है, वो भी इसके साथ ही तकरीबन इसकी हाइट पे रखा होता है। क्योंकि ज़्यादातर जो अक्सरियत में अब टैंकियाँ फ्लश टैंकियाँ जो ओपन आ रही हैं, वो उनका कनेक्शन पाइप जो है ना वो नीचे से ही उसका कनेक्ट हो जाता है। वो पहले जो फ्लश टैंकियाँ आती थी उनके कनेक्शन पाइप जो है ना वो ऊपर साइड पे होते थे। उनके भी कुछ ऊपर भी आ जाते हैं, कुछ साइड पे नीचे भी आ जाते हैं। तो हम तो पहले उसका पूछ